सभी दोस्तों को मेरा जय जोहार, नमस्कार, सादर प्रणाम। आप सबको ये बताते हुए आज खुशी हो रही है कि मैंने अपना यूट्यूब चैनल PS मरावी 750 के नाम से बनाया हूँ। इसमें आपको पारिवारिक कॉमेडी और अन्य जानकारियाँ देखने को मिलेंगी और आप मेरे इस चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।